अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं सहर। वेलकम टू माय चैनल। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। इससे ये होगा आपको मेरी तमाम वीडियोस बआसानी मिलेगी और ये बिल्कुल फ्री है। आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू मटर मेथी जो कि बहुत ही टेस्टी बनता है। जिसके लिए हमने चाहिए हाफ़ कप ऑयल, 1 पाव मटर, मेथी आधा कप या 4 टेबलस्पून, आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। 3 दरमियानी किस्म के टमाटर बारीक कटे हुए, 3 आलू जिस तरह मैंने काटे हैं छोटे छोटे, इसी तरह आप काटिएगा, टेस्ट अच्छा आता है। 1 दरमियानी किस्म की प्याज बारीक कटी हुई, 5 से 6 हरी मिर्च मोटी वाली, 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1.5 टेबलस्पून धनिया पाउडर, 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, चाइनीज़ नमक हाफ़ टी स्पून से भी कम, हाफ़ टेबल स्पून हल्दी, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, 1 टेबलस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। चाइनीज़ नमक अगर आप खाते हैं तो आप डाल लें, अगर नहीं खाते तो कोई ज़रूरी नहीं है, डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाएगा। पकाने की तरफ चलते हैं। जी लीवर, सबसे पहले हम ऑयल शामिल करेंगे। प्याज शामिल करेंगे, मसाले ऐड करेंगे, टमाटर ऐड करेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट शामिल करेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट आपने फुल भर के 2 टेबलस्पून नहीं लेना है, बल्कि नॉर्मल लेना है, ज़्यादा मत कर दीजिएगा। मिक्स कर लेते हैं। नॉर्मल आंच रखी है मैंने और अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसे 5 मिनट के लिए ढककर पकने के लिए छोड़ेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। पहले चिली वर्स मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, ढक देते हैं। नॉर्मल आंच पे हम इसे 4 से 5 मिनट तक पकाएंगे और नॉर्मल आंच रखिएगा, ज़्यादा तेज़ मत रखिएगा वरना आपका मसाला लग जाएगा। जी लीवर्स, 5 मिनट हो चुके हैं, देख लेते हैं। देखिए मैंने बिल्कुल नॉर्मल आंच ही रखी है, ज़्यादा आंच रखेंगे तो आपका मसाला लग जाएगा। आप पहले देख लीजिएगा जो पहली मरतबा बना रहे हो। इस तरह से चम्मच चलाएंगे 1-2 मिनट। ये व्यूअर्स, आपने इस तरह से चम्मच चलाना है कि आपके टमाटर प्याज मसाले सब एक जैसे हो जाएं, एक मसाला तैयार हो जाए। 2 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें मटर और आलू शामिल करेंगे। मिक्स कर लेते हैं पहले मटर को। आलू शामिल करेंगे। चिली बस मैंने इसमें आलू शामिल कर दिए, मिक्स कर लेते हैं। चिली बस मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। हाफ़ कप पानी ऐड करेंगे इसमें ताकि हमारे आलू और मटर जो हैं वो गल जाएं। मिक्स कर लेते हैं। इस वक्त आप नमक चेक कर सकते हैं, अगर आपको नमक कम लग रहा हो तो आप इसमें डाल सकते हैं। जी लीवर्स, इसमें हम हरी मिर्चें भी मैंने काट दी है, एक बीच में कट मार दिया है, वो इसमें ऐड कर देंगे। मेथी भी ऐड कर देंगे।
जी लीवर्स, मैंने इसमें मेथी भी ऐड कर दी। अब इसे ढक देंगे और नॉर्मल आंच से थोड़ी कम आंच रखेंगे ताकि हमारे आलू मटर जो हैं वो अच्छी तरह से गल जाएँ। मैंने इसे ढक दिया है और 10 मिनट के लिए इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। जी लीवर्स, 10 मिनट हो चुके हैं, देख लेते हैं। जी लीवर्स, ये देखें हमारे आलू जो हैं वो गल गए हैं। ये देखें, हम इसे 1 मिनट भूनेंगे। अगर आपके आलू नहीं गले हों तो आप इसकी आंच जो है हल्की कर दीजिएगा, दम वाली आंच पे रख दीजिएगा ताकि आपके आलू जो हैं, अगर 10 मिनट में ना गले तो आप इसकी आंच जो है हल्की कर दीजिएगा ताकि आपके आलू गल जाएं। पानी बिल्कुल नहीं शामिल करिएगा। अब हम इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे ताकि हमें खाने में जो है थोड़ा मसाला हो। जी लीवर्स, ये देखिए भून गया है ये। 1 मिनट मैंने इसे भुना है और ऑयल ऊपर आ गया है। अब हम इसमें हाफ कप पानी ऐड करेंगे। जी लीवर्स, हाफ कप पानी ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। मिक्स कर लेते हैं। इसी का आपका खाने में जो है मसाला होना चाहिए ताकि बिल्कुल सूखा सूखा भी अच्छा नहीं लगता आलू मटर। इसे 5 मिनट के लिए हम नॉर्मल आंच से कम आंच पे पकने देंगे। जी लीवर्स, 5 मिनट बहुत ज़्यादा हो जाएंगे, सिर्फ 2-3 मिनट के लिए ना, 3 मिनट के लिए हम इसे पकने देंगे। ढक देते हैं, नॉर्मल आंच से कम आंच रखेंगे वरना हमारा हाफ कप पानी जो है वो फिनिश हो जाएगा। इसे 3 मिनट के लिए हम पकने देंगे। 3 मिनट बाद जो है हम इसे सर्व कर लेंगे। ये ऑलरेडी स्पाइसी है, आप इसमें और स्पाइसीपन के लिए हरी मिर्च ऐड मत करिएगा। नमक टेस्ट कर लीजिएगा बस। जी लीवर्स, 3 मिनट हो चुके हैं। ये देखें हमारा जो है आलू मटर मेथी बिल्कुल तैयार है। चूल्हा बंद कर देंगे और 2 मिनट के लिए इसे छोड़ देते हैं, फिर उसके बाद सर्व कर लेते हैं ताकि ऑयल ऊपर आ जाए। जी लीवर्स, हमारा आलू मटर मेथी बिल्कुल रेडी है। इसे हम धनिया से गार्निश कर देते हैं। जी लीवर्स, ये देखें हमने इसे धनिया से गार्निश कर दिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। सीईओ को आपको मेरी तमाम वीडियोस पर आसानी मिलेगी और ये बिल्कुल फ्री है। आप इसमें और भी ग्रेवी कर सकते हैं, 1 कप पानी भी आप ऐड कर सकते हैं अगर आप ज़्यादा ग्रेवी वाला चाहते हैं तो। मैंने हाफ कप पानी ऐड किया है। ये देखें इसमें मसाला बिल्कुल निकल रहा है। फिर मिलूँगी नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।